दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप सभी लोग का फिर से एक नए वीडियो के साथ स्वागत है। तो देखिए दोस्तों, आज ये हमारे पास के चोड़ा का के 103 मॉडल फ़ोन आया है रिपेयर होने के लिए, जो कि आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों, इस फ़ोन में हमारा प्रॉब्लम ये आ रहा, ये हमारा फ़ोन ऑन हो रहा, चार्जिंग बिल्कुल ही नहीं हो रहा दोस्तों। और इसमें प्रॉब्लम ये है कि हमारी चार्जिंग जैक टूट चुकी है दोस्तों। आप लोग देख सकते हैं, इसमें हमारा चार्जिंग जैक टूट चुका है। तो चलिए फ़ोन ओपन कर ले रहे हैं, उसके बाद हम आप लोग को दिखाते हैं दोस्तों। ये हमारा किचोड़ा का के 103 मॉडल फ़ोन है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, इसका मदरबोर्ड निकाल ले रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं, ये हमारा किचोड़ा का के 103 मॉडल फ़ोन है, जो कि इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है। इसमें आप लोग देख सकते हैं कि ये हमारी चार्जिंग बिल्कुल टूट चुकी है। तो चलिए, आज हम आप लोग को इस वीडियो में इसमें न्यू चार्जिंग जैक रिप्लेस करके दिखाने वाले हैं। तो चलिए, सबसे पहले ये हमारा किचोड़ा के 103 मॉडल फ़ोन है। तो इसमें हमें ये कीपैड पत्ता मोड़ लेना है, और कीपैड पत्ता मोड़ने के बाद ये फ़ोन इस तरीके से रख लेना है। और रखने के बाद चलिए, सबसे पहले ये चार्जिंग जैक निकाल ले रहे हैं हीट मशीन से। आप लोग देख सकते हैं। तो हमारे वीडियो में आप लोग अंत तक बने रहें दोस्तों, तभी पूरी जानकारी पाएंगे दोस्तों। तो चलिए, इसमें हम पेस्ट लगा ले रहे हैं थोड़ा सा। ये हमारा पेस्ट है, जिससे बोर्ड में कोई प्रॉब्लम भी नहीं आता और अच्छे से चार्जिंग जैक निकल भी जाता है। तो चलिए, ये चार्जिंग जैक निकाल ले रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों, इस तरीके से ये हमारा हीट होने पे चार्जिंग जैक निकाल लिए हैं। और इसका मदरबोर्ड हमें पेस्ट लगा के सोल्ड कर लेना है, और इसमें हमारे कुछ ट्रैक भी मिसिंग है। तो चलिए, पेस्ट लगा के ट्रैक भी क्लीन कर लेते हैं कि इसमें हमारे सारे प्रिंट हैं या नहीं। तो चलिए, सोल्ड कर ले रहे हैं। तो देखिए, इसमें हमारे सारे प्रिंट बराबर क्लीन है, कोई भी प्रिंट मिस नहीं है। तो चलिए, अब इसमें हम न्यू चार्जिंग जैक रिप्लेस करते हैं। तो इसमें का ये हमारा चाइना मॉडल चार्जिंग जैक लगता है, जो कि आल किसी भी चाइना फ़ोन में ये चार्जिंग जैक हम लगा सकते हैं। तो चलिए, चार्जिंग जैक सबसे पहले सोल्ड कर ले रहे हैं। ये जो हमारे पिन है, इन्हें सोल्ड कर लेना है। और उसके बाद यहाँ भी सोल्ड कर लेना है, जो कि सोल्ड करने से हमारा चार्जिंग जैक टूटता नहीं है। तो चलिए, तो ये हमारी चार्जिंग जैक